सो गाइज, अगर आप अपने बजीज बर्ड से ब्रीडिंग कराना चाहते हैं और बहुत सारे अंडे और बच्चे लेना चाहते हैं दोस्तों, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं ब्रीडिंग फार्मूला। जी हां दोस्तों, अगर आपके बजीज बर्ड ब्रीड नहीं करते हैं तो इस फार्मूले के बाद आपके बर्ड जो है बहुत अच्छी ब्रीडिंग करने लगेंगे दोस्तों, और साथ ही साथ बहुत सारे अंडे और बच्चे भी देने लगेंगे दोस्तों। तो आपको करना क्या है, उनको क्या खिलाना है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। आपने गेहूँ का नाम सुन रखा होगा, आपको गेहूँ कैसे प्रोवाइड करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। आपको क्या करना है दोस्तों, रात के समय में गेहूँ को गला कर रख देना है और सुबह सुबह दोस्तों, मतलब कि इसको लगभग आपको 12 से 15 घंटे गलाना है। उसके बाद सुबह सुबह जब आपके बर्ड्स भूखे हों, उनको दाना आप निकाल दीजिए। उस समय पर आप ये गला हुआ गेहूं इन्हें प्रोवाइड करिए दोस्तों। आपके बर्ड्स उसे बहुत अच्छे से खाएंगे, बहुत शौक से खाएंगे, और खाने के बाद दोस्तों हफ्ते में 2 से 3 बार आप इसे प्रोवाइड करिए। आपके बर्ड्स अंडे और बच्चे दोस्तों बहुत अच्छे देने लगेंगे। तो कैसा लगा आज का वीडियो, कमेंट करके जरूर बताएं। थैंक यू।